बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी आसुची पश्चिमांचल प्रभाव में आसंता काली ठारू 6टी जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। आज यह सब जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। 27 उपकूल 11टी जिला समेत पार्श्ववर्ती जिले में बढ़ीपे वर्षा। आज 9 जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगसाथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचंती पूर्व सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे आसुवा पश्चिमांचल प्रभाव में 26 तारिख राज्य में पुणी बढ़िबो वर्षार परिमाण। तेबे पानीपाग विभाग आकलन अनुसार 26 रे उत्तर ओडिशा अभ्यंतरण ओडिशा और दक्षिण ओडिशार बहु जिले में भारी वर्षा होबार संभावना रही। एने पूर्व सूचना देवा सह येलो वार्निंग जारी करी सतर्क करिछि आंचलिक पानीपाग केन्द्र। तेबे केउ जिले में वर्षा होबार संभावना रही से नहीं सूचना दैछंती पानीपाग विज्ञानी उमाशंकर दास। 26 रु वर्षा हेले भी 27 रु राज्यर विभिन्न स्थान में अधिक वर्षा हेबो। विशेषकर 27 रे उत्तर ओडिशा और उपकूल ओडिशा रे अधिक वर्षा होई पारे। आंचलिक पानीपाग केन्द्र आकलन अनुसार 27 रे मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी कटक खोर्धा गंजाम गजपति नयगढ़ और ढेंकानाल में वर्षा होबार संभावना रही। 28 तारिख पर्यंत पश्चिमांचल प्रभाव रहिबो। तेबे एबे जाइथिबा पश्चिमांचल प्रभाव में राज्य में जेतिकी वर्षा होइतिला आसुथिबा पश्चिमांचल प्रभाव में ताठारु कम वर्षा हेबो एमितिकी आकलन करिछि पानीपाग विभाग। तेबे पश्चिमांचल प्रभाव में वर्षा सह बिजुली और घड़घड़ी मारिबार आशंका रही। पवन बेग 50 रु 60 किलोमीटर बेगर बहिबार संभावना रही जहाँकि आशंका करिछि पानीपाग विभाग। तेबे 16 रे आसीथिबा पश्चिमांचल प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा जोगु लोके कलबल होइथिले। आउ एबे आउ एक पश्चिमांचल आसीबा चिंता बढ़ाई दैछे।